लोग मेरी रीस कर हिंट बिलो रंग मेरी हौसल दा फेड़नी हो कली कली वेन सेल्फ मेडनी। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू सौरभ मोटो ब्लॉग्स। तो कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। सही भाई को राम राम। आज यार अपना पहला मोटो ब्लॉग है। आज भी मैंने मोटो ब्लॉग अपना स्टार्ट कर दिया है। 1 बजने वाला है। अभी निकलता हूँ, सर्विस कराने के लिए जा रहा हूँ अभी। हाँ, जब भी आओगे ट्रैफिक ज़रूर मिलेगा यहाँ पे। से तो निकल रहे हैं, अब चलते हैं सर्विसिंग करवाने। आलमबाग के ट्रेम शोरूम चलना है। मौसम भी बहुत ख़राब है, बारिश ना होने लगे। अभी कुछ दिनों से बारिश तो नहीं हो रही थी, लेकिन कल बारिश बहुत हुई है शाम टाइम। बहुत गर्मी पड़ रही, लेकिन बारिश हुई तब भी गर्मी बहुत है। मौसम बहुत बढ़िया है यार, धूप नहीं है, अच्छा लग रहा है मौसम आज। बस बारिश ना हो, ऐसा ही रहे तो ठीक भी है। अभी तो उसने भगाने के लिए मतलब कि तेज़ चलाने के लिए मना किया, बोला अभी 60 के नीचे ही चलाओ। बट इसमें 60 के नीचे चलता ही नहीं है, उसके ऊपर ही चल जाती है। ट्राई करता हूँ 60 ना चलाऊँ। ठीक है यार, अभी देखते कुछ दिक्कत भी आ रही है, कुछ पता नहीं क्या हुआ गाड़ी में, कुछ दिक्कत तो कुछ चलाने में से आता है तो खट खट की आवाज़ आ रही है। हाँ, चलते सही हो जाएगा सब। पहली सर्विस हो जाएगी। डिलीवरी का ब्लॉग नहीं बना पाया था क्योंकि कोई इंटेंशन नहीं था कि वीडियो ब्लॉग्स बनाऊंगा, वीडियोस यूट्यूब पे डालूंगा। बट आया तो मन हुआ, चलो बनाते हैं। शॉर्ट वीडियो बनाने का मन था, शॉर्ट वीडियो डाल रहा था, बना रहा था। शॉर्ट वीडियो आपको अकाउंट में मिल जाएंगी बस। लेकिन दोस्तों ने बोला, सब लोग बोल रहे थे भैया लोग कि ब्लॉग्स बनाओ ब्लॉग्स बनाओ। मैंने स्टार्ट ब्लॉग्स भी कर दिया बनाने के लिए। कि फिर कोई दिक्कत नहीं होगी, या फिर सर्विस नहीं होती तो फिर गाड़ी स्टार्टिंग में थोड़ा स्लो चलाने के लिए बोलते हैं भी कि स्लो चलाओ, स्पीड में रखना, 60 के ऊपर मत जाना। आलमबाग तो पहुंच गए हैं, बस जल्दी से शोरूम पहुंच जाऊँ, सर्विसिंग करा लूँ। बस सर, सिग्नल पे रुकना पड़ेगा भैया। अभी तो आलमबाग पहुंच गए, बस थोड़ी दूर बचा हुआ पहुंचता हूं, फिर आप लोगों को मिलता हूं शोरूम में सीधा। KTM के शोरूम आ गया हूँ, मिलता हूँ थोड़ी देर में आप लोगों से। कैसे सर्विस करना, क्या दिक्कत है इसमें, सब चेक करेंगे थोड़ी देर। गाड़ी सर्विस होने के जा रही है और अंदर गंदी बहुत है, साफ भी हो जाएगी क्लियर। सर्विसिंग में मोबाइल निकालना, मोबाइल चेंज कर रहे हैं और देख रहे हैं।
इसमें मोबाइल चेंज कर रहे हैं, मोबाइल चेंज करते हैं और देखते हैं इसमें जो चेंज करने लगा वो चेंज करेंगे। और वॉश होके आ गई है अपनी बाइक। फाइनली मोबाइल चेंज हो रहा है, मोबाइल डालना जिसमें देखता हूँ क्या होता है इसमें। कुछ इसमें कुछ एक बोल्ट उसका हो गया था, फिल्टर भी डाल रहे हैं और इसमें फाइनली गाइस अपने नंबर भी आ गए हैं। नंबर भी आ चुका है अपना। नंबर है कि 32NT8409। नंबर भी आज लग जाएंगे। नंबर लगवाए नहीं थे अभी, नंबर प्लेट नहीं आई थी, अब आ चुकी है। नंबर भी लगा देता हूँ, चाहे नंबर प्लेट लगवा ले रहा हूँ। अरे अभी थोड़ी पॉलिश होगी, उसके बाद घर निकलता हूँ। बारिश हो रही है, आगे भी लग गया है देखिए आप, और पीछे भी नंबर लग चुका है। बारिश हो रही स्टार्ट हो गई है, अब तो यार जाने में बहुत टाइम लग जाएगा। अभी बारिश बाद में भी तभी जाऊँगा। अभी बारिश तो बहुत तेज हो रही है। बाइक भी साफ हो रही है, वॉश कर रहे हैं, वॉशिंग पॉलिश कर रहे हैं। वो यार भूख बहुत तेज लग रही थी तो खुद से खाना खा लूँ। बाइक साथ आया हुआ, खाना खा के निकलता हूँ।